स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज मैं आपको बताऊंगा कि इस बाइक में गियर छोड़ने की प्रॉब्लम थी। ये पैशन प्रो का इंजन है, मैंने इसे अभी नहीं खोला है। इसमें 3 नंबर छोड़ रहा था गियर, तो मैं इसे खोलूँगा अभी और मैं आपको दिखाऊंगा कि किस प्रॉब्लम से ये होता है। चलिए मैं इसे खोल लेता हूँ। सारा पार्ट को मैंने खोल दिया, सिर्फ ये मेन चेबर खोलना है। सारे शुरू को मैं खोलूँगा और एक यहाँ 10 नंबर। ये इसका क्रैंक है। ये इसका सेलेक्टर है जो कि एक घिस चुका है, देख रही है। इस कारण गियर छोड़ती है, एक दूसरे से कनेक्ट नहीं हो पाता पिनियन। ये ज़्यादा डैमेज है, ये हल्का डैमेज है। इसमें देखिए ये 3rd गियर है, ये यहाँ पर थोड़ा डैमेज हो गया है, घिस गया है, तो हम इसे चेंज करेंगे और इसे दोनों सेट चेंज करेंगे, क्योंकि ये इसमें जब कनेक्ट होता है तब 3 नंबर लगता है। इसे हम चेंज करेंगे, ये लॉक निकाल कर फिर इसे चेंज करेंगे। चलिए मैं लॉक निकाल लेता हूँ। ये 29 टीथ का है, ये थोड़ा थोड़ा घिस गया है, तो मैं इसे चेंज कर दूंगा और इसे भी चेंज करूंगा। तो उनतीस टीथ का 520 रुपये दाम है। ये 29 टीथ है, 29 टीथ को लगा देते हैं। उसके बाद लॉक, ये मैं आपको बता रहा हूँ इस बाइक में 3 नंबर का प्रॉब्लम था। वाशर ज़रूर ध्यान दें, जब भी लगाएं तो वाशर पर ज़रूर ध्यान दें। और ये 26 टीथ का है, इसे भी मैं नया लगाऊंगा।
ये पुराना वाला देख रहे हैं, यहाँ घिस गया, इसे भी मैं नया डालूँगा। इसमें तो वासर डाल दूँगा। और ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये घिसा हुआ, ये देख रहे हैं घिस गया ये। चलिए ये दोनों तो रिजेक्ट हो गया। चलिए मैं इसे चेंज करता हूँ। ये घिसा हुआ है, ये ज़्यादा घिसा हुआ है, तो मैं दोनों को चेंज कर लूँगा। ये हल्का घिसा हुआ, दोनों को चेंज करूँगा। तो इसे खोलने के लिए मुझे लॉक खोलना होगा। इसका यहाँ पर बूस्ट लगा हुआ था, इसे निकाल लेंगे। और गियर शिफ्टर ये बहुत लोग फोर्थ गियर बोलते हैं इसे, बहुत लोग गियर सिलेक्टर बोलते हैं। ₹290 प्राइस है इसका। देख रहे कितना घिस गया ये। इसे भी चेंज कर लेते हैं। अब ये कंप्लीट हो गया। अब मैं पिनियन को सेट कर दे रहा हूँ चैम्बर में। ये हो गया। अब मैं क्रैंक को डाल देता हूँ। किक शाफ्ट और ये वहाँ सर। अब मैं इसे फिटिंग कर दे रहा हूँ। पैकिंग सही है, पैकिंग लगाने का ज़रूरत नहीं है। मैं इसी में फिटिंग कर दूँगा, सोलेशन लगाकर, बॉन्ड लगाकर। चलिए मैं इसे फिट कर देता हूँ।
और सब लेके सारे बोल्ट को कस देते हैं। इसमें 3 नंबर का प्रॉब्लम था। अगर कोई भी नंबर गियर आपका छोड़ रहा है, पिनियन के अलावा सिलेक्टर ज़रूर चेक करें। अब ये कंप्लीट हो गया। अब मैं इसका सारा पार्ट्स को कंप्लीट कर जैसे बॉडी में लगा दूंगा सभी चीज़ को। ये फ़िल्टर देखिए, फ़िल्टर पूरा जाम है। इंजन सीज करने का ये बहुत बड़ा कारण होता है। ये सीज तो नहीं हुआ था लेकिन हो जाता है। जब भी क्लच कवर खोले इसे ज़रूर चेक करवा लें। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते, धन्यवाद, जय हिंद।